में से एक ड्राइवर मेरी पार्टी का है और दूसरा उन जात वालों का है जिन्होंने मुझे इलेक्शन में जिताया है और वो स्टूडेंट्स हैं जो इलेक्शन में हमारा काम करते हैं अगर इनमें से किसी को भी हाथ लगाया तो हमारा उनको, उनको मदद करने का बोल रहा हूँ मैं आपको आदेश देता हूँ कि वो वो रुकवा और आप जाओ और तहसीलदार को बताओ अजीत पवार जी का फोन आया था डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने मुझे कहा सब रुकवाने के लिए क्योंकि अभी मुंबई में जरा मुंबई का माहौल एकदम खराब हुआ है उसको अपने को प्राधान्य देना है मेरा नाम बताओ तो उनको सर वो, वो मुझे आप एक काम कीजिए आप मुझे मेरे फोन में मतलब डायरेक्ट कॉल कीजिए ना एक मिनट मैं मैं तेरे ऊपर एक्शन लूंगा अभी मैं खुद आपके साथ बोल रहा हूँ आप मुझे डायरेक्ट कॉल बता सर मुझे पता बताते हो सर समझ रही है सर जो आप बोल रहे हैं समझ एक, एक, रही है एक, एक, पर मुझे सुनो सुनो हाँ। मुझे, मुझे, मुझे मुझे देखना है ना मेरा नंबर दे दो या व्हाट्सएप कॉल करो ठीक है सर, मैं यहाँ से बोल देता हूँ ठीक है सर मेरा चेहरा तो आपको समझ में आएगा ना ठीक है सर इतना आपको डेरिंग हुआ है क्या सर मेरे तो कार्रवाई जो किया है मुझे पता है सर मुझे पता नहीं है मैं सिर्फ यही बोल रही हूँ मैं मिनिस्टर सर समझ रही है वो आप बोल रही है जो ठीक है सर नाइन डबल फोर एक और बार बता दीजिए तो मैं करेंगे उसमें कुछ दिक्कत नहीं है हम भी रिकॉर्डिंग करेंगे सुनो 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 हाँ यस सर यस यस सर यस सर ओके सर हेलो हेलो हाँ। मैं दे रहा तो तो आपको कॉल आएगा हेलो कॉल आ जाएगा हेलो मम्मी तुम कर हाय आइए राज्याचे उपमुख्यमंत्री माननीय अजितदादा पवार साहेबांचा एक व्हिडिओ व्हायरल केला जातोय आणि अत्यंत खोडसाळपणे त्या व्हिडिओमध्ये डी वाय एस पी अंजली प्रकाश यांना त्यांनी झापल्याबद्दलची एक चुकीची बातमी चालली वस्तुस्थिती अशी आहे की सोलापूर जिल्ह्यातील म्हाडा तालुक्यातील कुर्डूगाव इथे समस्त तिथले शेतकरी तहसीलदारांच्या कारवाई विरुद्ध एकत, एकत्र आले होते त्यावेळेला डीवायएसपी एस पी अंजली प्रकाश तिथे उपस्थित होत्या आणि एका प्रोबेशनरी आय पी एस अधिकाऱ्याला जर राज्याचे उपमुख्यमंत्री माननीय अजितदादा पवार कोण अशा प्रकारचा प्रश्न जर एक अधिकारी विचारत असेल तर हे देखील चुकीचं आहे माननीय दादा पवार साहेबांनी त्यांना एवढंच सांगितलं की कारवाई थांबवावी तशा प्रकारच्या सूचना माझ्या फोन आल्याच्या या तहसीलदारांनाही द्यावा शेवटी लोकशाही गैरकानुनी खनन का मामला आहे महिला अधिकारी आय पी एस अंजली कृष्णा यंग ऑफिसर उसने उसकी इलाके की अवैध खनन का जो पूरा काम है बंद कर दिया इसलिए बंद किया कि इस तरीके से गैर कानूनी खनन करने से सरकारी तिजोरी का नुकसान होता है और लोगों की कंप्लेंट्स उसके पास आई उसने वो काम बंद करवाया तो महाराष्ट्र के अर्थ मंत्री डिप्यूटी सीएम अजीत पवार ने उनको फोन पर धमकाया और उनको कहा याद रखना वो काम करने वाले जो है गैर कानूनी वो मेरे पार्टी के लोग हैं आपको उनको प्रोटेक्शन देना पड़ेगा और महिला अधिकारी बोल है सर ये गैरकानूनी काम है मैं नहीं कर सकती तो अजीत पवार बोलते हैं मेरे से पंगा मत लेना अजीत पवार की भाषा है अगर गैरकानूनी काम को सपोर्ट नहीं किया उस अधिकारी ने तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा महाराष्ट्र की हालत क्या है प्रशासन की ये स्पष्ट दिखता है। मैं देश के मंत्री को गृहमंत्री आह्वान करता हूं कि एक अधिकारी को संरक्षण देना राष्ट्रवादीच्या कार्यकर्त्यांनी जो धुडकुस आता महाराष्ट्रात चालवलाय त्याचाच एक प्रत्यय आज आपल्याला करमळायला आलाय काही कार्यकर्ते तुम्हाला फोन करून सांगतात की एक ऑफिसर कारवाई करतात आणि तुम्ही त्या ऑफिसरला फोन करून धमकी देता अतिशय शॉकिंग आहे ती यंग ऑफिसर तुम्हाला काही प्रश्न विचारते तर ते तुम्हाला झोपतात त्यावर तुम्ही त्यांना आणि धमकी देता की तुझं डेरिंगच कसं झालं मी उपमुख्यमंत्री बोलतोय मला असं वाटतं अजित पवारांना एक गोष्टीचं भान ठेवायला हवं हो की त्या आयपीएस ऑफिसर आहेत आणि त्या अतिशय उच्च शिक्षित आहेत आणि स्वतःची पातळी सांभाळून म्हणजे खरं तर असं म्हणू नये पण पातळी सांभाळून त्यांनी वागणं गरजेचं आहे प्रत्येकाला शानपण शिकवायला जातात आणि आज जे त्यांनी केलंय ते अतिशय डिस्टर्बिंग आहे कुठल्याही प्रकारे त्या ऑफिसरला जर त्रास झाला त्यांची बदली केली त्यांना कुठल्याही प्रकारे त्यांचा छळ झाला तर मात्र अजित पवार तुम्हाला आम्ही सोडला नाही